गैस आ गई, गीजर चलाना है, ठंडे पानी से नहीं नहाना है। गैस आ गई, गीजर चला, गैस आ गई, गीजर, ठंडे पानी से नहीं नहाना। नहीं आई गैस, अब ठंडे पानी से नहाएगा। बचत, सहूलत और समझदारी के नाम। ठंडा पानी नहीं, ठंडा पानी नहीं। गर्म पानी? गर्म पानी हर वक्त मिलेगा जब एनजी का हाइब्रिड वाटर गीजर चलेगा, क्योंकि ये बिजली गैस दोनों पे ऑटो स्विच हो जाता है। Presenting Pakistan's first hybrid geyser, जिसके मल्टी ट्रांसमिशन पाइप्स दें 70% तक की एनर्जी सेविंग्स with thermal efficient burner and 3 modes to play। NG वाटर गीजर, अब होगी हर विंटर हॉरर स्टोरी की हैप्पी एंडिंग।